राधे राधे जी। आज हमने नींबू की चाय बनाई है। ये बहुत सेहतमंद होती है। इससे जुकाम खांसी कुछ भी नहीं होता है। ये मैंने 2 कप पानी ले लिया है नींबू की चाय के लिए। थोड़ा सा और फालतू डाल लिया है। अब मैंने गैस ऑन कर दी है। ये बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब इसमें डाल दी चाय की पत्ती। अब डाल दी इसमें चीनी 2 चम्मच। थोड़ा सा नहीं, ज़्यादा ही ले लेते हैं। अब मैंने थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लिया है और ये मैं काली मिर्च ले लेती हूँ। ये काली मिर्च है। एक दालचीनी का टुकड़ा ले लेती हूँ। दालचीनी बहुत सेहतमंद होती है। ये बीपी वगैरह इसको बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसमें खाने से नींबू तो वैसे भी फ़ायदेमंद बहुत होता है। जुकाम खांसी गैस कुछ भी हो रही हो उससे बहुत फ़ायदा होता है नींबू की चाय से। आप लोग इस तरीके से नींबू की चाय बना के पीना। आप देखना वेट लॉस भी होता है इससे काफ़ी। नींबू की चाय नुकसान नहीं करती है, गैस भी नहीं बनाती है। और मेरी ये चाय बहुत अच्छे से बॉईल हो गई है। ये मैंने नींबू ले लिया है 2। वैसे तो एक ही नींबू चाहिए, ये 2 नींबू तो मैं दिखा रही हूँ। मेरी अच्छे से चाय बॉईल हो गई है। इससे कितना भी जुकाम हो रहा हो, खांसी हो रही हो, बहुत फ़ायदा करती है तुरंत। अब मैंने गैस बंद कर दी है। ये इसमें नींबू निचोड़ देती हूँ आधा ही नींबू काफ़ी है। ज़्यादा नींबू फिर बहुत खट्टी हो जाती है इससे। ये मैंने नींबू निचोड़ दिया, अच्छे से रस निकाल दिया इसका। मेरी गैस बंद है। गैस बंद होने के बाद मैंने डाल दिया इसमें काला नमक। काले नमक से बहुत अच्छा स्वाद आता है। ये गले में खराश वगैरह कुछ भी हो रही है उससे बहुत फ़ायदा करता है। अब मैं ले लिया छन्नी। ये 2 कप चाय, एक उनके लिए एक मेरे लिए। हम दोनों जने तो एक रोज़ पीते हैं सुबह शाम एक नींबू की चाय। बहुत फ़ायदेमंद होती है, बहुत स्वास्थ्यवर्धक होती है। और दूध वाली चाय तो नुकसान करती है। आप होगा इस तरीके से चाय बना के देखिए और बनाइए और फिर मुझसे कहना आप का